My first guest is from Chhindwara, the mother of 3 years and 11-month-old Usaid, who tragically passed away after consuming this cough syrup. I am joined by अफसाना जी. नमस्कार अफसाना जी. पहले मेरी तरफ से, हमारी पूरी टीम और दर्शकों की तरफ से हम जानते हैं कि आपको जो आप पर जो बीत रही है, हमारी तरफ से पूरी तरह से सहानुभूति मैम. लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं. जो हुआ है पिछले हफ्तों से, आप हमें बताइए, क्या आपने अपने बेटे को जो कॉफ सिरप पिलाई वो डॉक्टर के रिकमेंडेशन पर थी, और क्या हुआ था आपके बेटे को उस समय मैम? जी, हमने डॉक्टर के रेकमेंड पर ये पिलाई थी उसे कफ सिरप. और उसे क्या हुआ था मैम जब आपको ये कॉफ सिरप, जब आप उनके डॉक्टर के पास गई, क्या किस तरह के उनको किस तरह की बीमारी थी आपके बेटे को? जी, मेरे बेटे को बीमारी नहीं थी, सिर्फ फीवर आया हुआ था, इसलिए मैं डॉक्टर के पास ले गई थी. उन्होंने कफ सिरप दिया हुआ था, कोल्ड्रिफ नाम का सिरप है, तो मैंने 3-4 दिन उसी को पिलाई थी. जी जी. फिर उसके बाद में उसका फीवर तो उतर गया, लेकिन हाथ पैर में सूजन आ गई और यूरिन रुक फिर गया. क्या हुआ? डॉक्टर ने कहा कि इसकी कंडीशन ज्यादा गंभीर लग रही है, बोले आप इसे सिटी हॉस्पिटल लेके जाइए. तो मैंने इसे छिंदवाड़ा के सिटी हॉस्पिटल ले गई थी, सरकारी. फिर वहां हमें इलाज समझ में नहीं आया, तो हम उसे नागपुर लेके चले गए. आपने किसी वहां नागपुर में किसी बड़े डॉक्टर को दिखाया? क्या कहा उन्होंने? जी, फिर मैं छिंदवाड़ा के बाद मेट्रो हॉस्पिटल लेके गई थी उसे, जहां उसका टेस्ट हुआ था. 3-4 टेस्ट थे और किडनी का भी टेस्ट लिखा हुआ था. तो हमने किडनी का टेस्ट करवाया, सोनोग्राफी करवाई, तो पता चला कि उसकी दोनों किडनियां खराब हो चुकी है. इसके पहले आपके बेटे को इस तरह की कोई बीमारी नहीं थी? जी नहीं, वो बहुत हेल्दी बच्चा था, उसके किसी भी तरह की बीमारी नहीं थी, बहुत कम बीमार पड़ता था, उसे फीवर भी बहुत कम आता था. वो डॉक्टर जो है वो अरेस्ट हुए हैं छिंदवाड़ा में, लेकिन जिस कंपनी ने ये ड्रग बनाया, ये कॉफ सिरप बनाया, उन पर अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई. किस तरह से आप देखते हैं? क्या आप चाहते हैं आपके बेटे को, जिस तरह से एक तरह से आपके बेटे की मौत हुई, क्या आप न्याय चाहते हैं? जी देखिए, पहली बात है कि एक मेरे ही बेटे की नहीं हुई है, यहाँ 14 से 16 बच्चों की मौत हो चुकी है सिर्फ वो सिरप के कारण. तो मैं तो यही चाहूंगी कि कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, हमें सजा मिलनी चाहिए. तो सीधे सीधे पॉइजन दिया गया हमारे बच्चे को, जहर दिया गया, जो कि हम खुद अपने हाथों से मेरे बच्चे को देते गए इतने दिनों से. जी. मैं आपसे ये पूछूंगा, मैं जानता हूं कि आपके बच्चे का बर्थडे था 10 तारीख को, 2-3 दिनों में उनका बर्थडे भी था. क्या कहेंगे आप देश को, क्या कहेंगे जनता को, क्या कहेंगे कि जैसे आप कह रहे हैं कि आपने अपने हाथों से कॉफ सिरप दिया अपने बेटे को, लेकिन वो जहर निकला, क्या कहेंगे आज? जहर ही था वो. धीरे धीरे मैं अपने बच्चे को डेली देते जा रही थी, मुझे नहीं मालूम था कि वो जहर है. अगर मुझे ऐसा मालूम रहता तो मैं शायद नहीं देती. किसी ने नहीं जाना था कि दवा के नाम पे वो जहर है. आप अपने आप को दोष दे रही है, डॉक्टर को दोष दे रही है, ड्रग कंपनी को दोष दे रही है, क्या पूरे हॉस्पिटल सिस्टम को, एक सिस्टम जो है उसको दोष आज देगी? सब दोषी है, कोई सफाई नहीं है इसमें, सब दोषी है. सिरप बनाने वाली कंपनी की तो सबसे पहले वो सबसे पहले दोषी है. उनको तो मिलनी चाहिए, कड़ी सजा मिलनी चाहिए. जी. हमारे छोटे छोटे मासूम बच्चे, आज हम जानते कि हमने कैसे बड़ा किया था उसे. क्या आपका एक तरह से विश्वास चला गया है हमारे मेडिकल सिस्टम पर? जो माँ डॉक्टर के पास ले जाती है अपने बच्चे को, और फिर उसी बच्चे को वो देखती है कि कुछ दिनों बाद, कुछ हफ्तों बाद उनकी मौत हो जाती है. क्या आपका सिस्टम पर विश्वास चला गया है? जी बिल्कुल, सिस्टम पे से तो विश्वास ही उठ गया है. स्वास्थ्य विभाग क्या कर रहा था? फीवर जब आया पहली बार, और जिस दिन उनकी मौत हुई, कितने हफ्ते गुजर गए उस बीच में, एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल जाने में, और इस पूरे कितने दिन लगे? जी, उसे 25 अगस्त को पहली बार बुखार आया था.
तो हमने 31 तारीख को डॉक्टर के पास लेके गए थे। फिर 6 तारीख को हमने जी। नागपुर लेके चले गए उसे। टोटल हमको 1 से जी। 2 हफ्ते लग गए थे। जी, और किसी डॉक्टर ने कोई डॉक्टर ये नहीं बता सका शुरुआत में कि आपके बेटे को असली चीज क्या हुई है? सभी डॉक्टर ने एक तरह से खास करके छिंदवाड़ा में अपने हाथ खड़े कर दिए, क्या ये सही है? जी, उन्होंने तो हाथ खड़े कर दिए थे। हाथ खड़े की तो बात छोड़ दीजिए, उन्होंने तो इतनी लापरवाही से रात को बॉटल लगा दी और छोड़ दिए बच्चे को बेड में। पूरी नाइट वो बच्चा वैसे ही तड़पते रहा, सुबह हुई 12 बज गया। हमें वहाँ का इलाज समझ में नहीं आया, तो हमने हमारे बच्चे को निकाल लिया वहाँ से और नागपुर लेके चले गए। आज जो है आपकी आवाज मैं चाहता हूं कि सरकार तक पहुंचे, उन जो निर्णय लेते हैं उन तक पहुंचे कि कुछ ना कुछ बदलाव चाहिए, कि इस तरह की अगर मेडिसिन लोगों को दिए जाए, जहर दिया जाए तो क्या होता है। आखिर में कुछ आप कहना चाहेंगे? आप मां हैं, आपकी पीड़ा हम समझ सकते हैं मैम, आप क्या कहना चाहेंगी आखिर में? देखिए, लापरवाही तो सभी तरफ से हुई है, बच्चे की जान भी जा चुकी है और हमने कैसे उसका इलाज पानी कराया, कितनी दौड़-भाग की उसके पीछे, उसके बाद भी हमारा बच्चा हमको नहीं मिल सकता। जी, गलती तो पूरे सिस्टम की अफसाना है। जी, आपने हमसे बात की, जैसे मैंने कहा जी, आपने हमसे बात की। हिम्मत लगती है ऐसे समय में बात भी करना, पर आपने हमसे बात की। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, थैंक यू वेरी मच।